मौसम चेंज हो रहा है, इस दौरान सभी को खांसी, जुकाम, सर्दी अक्सर हो जाती है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे घरेलू नुस्खे की रेसिपी। अगर आपको खांसी, जुकाम, नज़ला या बुखार, आप इस काढ़े की रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें। हमने लिया है 2 कप पानी। अब डालेंगे 1 टुकड़ा दालचीनी, लौंग, कुटी हुई हरी इलायची के दाने, कुटी हुई काली मिर्च, अब ऐड करेंगे हरी इलायची के पत्ते, 1 छोटा चम्मच अजवाइन, कद्दूकस किया अदरक, कुछ तुलसी के पत्ते, आधा छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। पानी को ऐसे ही उबलने देंगे जब तक ये आधा ना हो जाए। ये काढ़ा हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इस काढ़े को बनाकर कभी भी पी सकते हैं। बच्चे इस काढ़े को पीना पसंद नहीं करते, लेकिन आप इस काढ़े को बच्चों को ज़रूर पिलाएं। पानी आधा हो चुका है। अब गैस को बंद कर देंगे। ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। काढ़ा बनकर तैयार है।